एक धूप से सराबोर खेत में टिया, एक नन्ही चींटी, खुशी से भोजन इकट्ठा करती है। अपनी सहेलियों के साथ हंसी मजाक के बीच टिया अपने काम पर ध्यान केंद्रित करती है। खेत का शांत वातावरण टिया के व्यस्त दृढ़ संकल्प के विपरीत है। खुले मैदान में आसमान भयावह रूप से गहरा हो जाता है, जिससे भारी वर्षा की आशंका है। टिया तुरंत चेतावनी देती है, हमें तुरंत भोजन इकट्ठा करना चाहिए और बारिश से पहले उसे सुरक्षित करना चाहिए। लेकिन अन्य चींटियां उसकी चिंताओं को बेफिक्र कोरस के साथ खारिज कर देती हैं। ओ, इतनी जल्दी बारिश नहीं होगी, चलो खेलते हैं। निडर होकर टिया अपने छोटे से घर में बीज और टुकड़े ले जाती है। तेज बारिश के उतरते ही चींटियों का आनंदमय भोज अस्त व्यस्त हो जाता है। उनका भोजन लगातार बारिश से बह जाता है। भूखे और आशावान चींटियां टिया के पास आती हैं। उनकी एंटीना प्रत्याशा से फड़फड़ाते हैं, क्योंकि वे विनती करते हैं, क्या आप अपना भोजन हमारे साथ साझा कर सकती हैं? टिया दयालुता से जवाब देती है, जरूर, लेकिन अगली बार हमें मुसीबत आने से पहले तैयार रहना चाहिए।